हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक अनबॉक्सिंग वीडियो शेयर करने वाली हूँ। और ये जो प्रोडक्ट मैंने मंगवाया है ये स्नैपडील से मैंने ऑर्डर किया है एंड मैंने फर्स्ट टाइम स्नैपडील से शॉपिंग की है। और ट्रस्ट में गाइस, मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है स्नैपडील से बहुत ही अच्छा वाला एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि कम प्राइस में एक अच्छी चीज़ें हमें मिल जाती है। मुझे लगता था कि पहले स्नैपडील से ऐसी वैसी चीज़ें ही मिलती होगी, बट मैंने जब देखा इसको तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। एंड ये मंगाया मैंने अपने हस्बैंड के लिए मंगाया है जिम पर्पज़ से। तो हमने सोचा चलो वैसे ही एक बार ट्राई कर लेते हैं, देखते हैं कि कैसा मिलता है। बट ये बहुत ही अच्छा आया है हमारे पास और कम प्राइस में। इसका प्राइस जो है वो 600 है और 600 में इतनी अच्छी क्वालिटी हमें मिल गई है। अगर आप भी ट्राई करना चाहते हैं तो मेक श्योर ट्राई कर सकते हो स्नैपडील से।